Assalamu alaikum students, this is part 4 of chapter number 9 where we will discuss human heart, structure of human heart, also we will talk about the cardiac cycle, blood vessels, about the venous system and all about the cardiovascular disorders. Okay, so human heart. Human heart, which is a Greek word, it is derived from the Greek word cardium. Definition kya hai human heart ki? It is basically a conical, yani ke cone shaped, muscular, yani ke muscle se bana hua pumping organ hai, jo ke blood ko pump karta hai. It is present in the chest cavity behind the breastbone sternum. Sternum, jise breastbone bhi kehte hai, ye iske piche chest cavity mein maujood hota hai. Between the two lungs. It is felt on the left side because the left chamber of the heart, that is left ventricle, is the largest chamber. Yani ke jo heart hai wo hame feel hota hai ki left side pe maujood hai. Uski wajah ye hai ki agar hum heart ka structure dekhe to uska jo left chamber hai wo largest chamber hota hai, jiski wajah se hame left side par heart zyada feel hota hai. Structure of heart. हार्ट के स्ट्रक्चर को समझने के लिए वी विल ड्रॉ द डायग्राम एंड वी विल स्टडी द स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट थ्रू द डायग्राम. Students, so here we have a quick sketch of human heart. Human heart ke structure ki tarah jab hum chalte hain, I want you all to focus on your books and understand the diagram. Structure mein human heart ke there is a double membrane, jo bahir ki jo membrane hoti hai, ek double membrane hoti hai jisse heart jo hai wo surrounded hota hai. Is double membrane ko kehte hain pericardium. पेरिकार्डियम की दो मेम्ब्रेन्स होती हैं और उन दोनों मेम्ब्रेन्स के बीच में फ्लूइड मौजूद होता है. इस फ्लूइड को कहा जाता है पेरिकार्डियल फ्लूइड. पेरिकार्डियल फ्लूइड का फंक्शन होता है, इट कीप्स द हार्ट, जो हार्ट है उसको पूरी तरीके से ल्यूब्रिकेटेड रखता है ताकि मूवमेंट जो है वो इजीली हो सके. So the heart of mammals and birds, अगर उनको देखा जाए तो it is divided into two sides. अगर आप देखिए मैंने एक साइड बिल्कुल ब्लू कलर से बनाई है और एक को येलो से बनाया है. जो ब्लू वाली साइड होती है इसको हम कहते हैं डी ऑक्सीजनेटेड साइड ऑफ हार्ट. दिस साइड इज डी ऑक्सीजनेटेड, वाइल ये जो रेड वाली साइड है इस वाली साइड को हम कहते हैं दिस वन इज ऑक्सीजनेटेड. The right side is deoxygenated while left one is oxygenated. If we look into the go into the details, जो heart है उसको चार chambers में divide किया जाता है. The upper two chambers are called atria while the lower two chambers are called ventricles. ये भी atrium है और ये भी atrium. This is present at the right side, हम इसको कहेंगे right atrium. While this atrium, since it is present at the left side, तो हम इसको कहेंगे left atrium. इसी तरीके से ventricles हैं. Right side पे जो ventricle मौजूद है इसको हम कहेंगे right ventricle. जबकि left side वाले को हम कहेंगे left ventricle. See, so here we have four distinct chambers of heart. जो deoxygenated side है यानी कि right side, वो oxygenated side से separated होती है by means of a wall, जिस wall को हम कहते हैं septum. यहां पर एक wall मौजूद है और इस wall को हम कहते हैं septum.
which separates the ऑक्सीजनेटेड साइड फ्रॉम दी डीऑक्सीजनेटेड साइड, यानी कि राइट और लेफ्ट साइड को एक दूसरे से सेपरेट रखती है ताकि ब्लड की मिक्सिंग ना हो सके. जो वेंट्रिकल्स होते हैं, लेफ्ट एंड राइट वेंट्रिकल्स, वो कंपेरेटिवली लार्जर होते हैं साइज में एज कम्पेयर टू एट्रिया, क्योंकि अगर आप देखें वेंट्रिकल्स आर कनेक्टेड विद द लार्जर ब्लड वेसल्स, तो इनका जो काम है जब ये पंप करते हैं ब्लड को, ये थोड़े लंबे डिस्टेंस तक करते हैं, जबकि एट्रियम आर नॉट कनेक्टेड विद सच ब्लड वेसल्स, दीज आर स्मॉलर इन साइज, वेंट्रिकल्स आर कंपेरेटिवली लार्जर इन साइज. जो हमारे पास एट्रिया होते हैं वो थिन वॉल्ड होते हैं, ये जो एट्रियम है ये इनकी वॉल्स बहुत पतली होती है, जबकि वेंट्रिकल्स की वॉल्स थिक होती हैं. द राइट एट्रिया इज कनेक्टेड विद द राइट वेंट्रिकल बाय मीन्स ऑफ मसल्स, तीन मैं यहां पर थ्री फ्लैप्स बनाऊंगी मसल्स के, तीन मसल्स के फ्लैप मौजूद होते हैं, थ्री थ्री फ्लैप्स दोनों साइड्स पे, और इसको कहा जाता है ट्राई फॉर थ्री कस्पिड वेल्व. इसी तरीके से द लेफ्ट एट्रियम इज कनेक्टेड विद लेफ्ट वेंट्रिकल बाय मीन्स ऑफ टू फ्लैप्स ऑफ मसल्स, एंड दीज आर कॉल्ड एज बाय यानी के टू कस्पिड वेल्व. सिमिलरली जो हमारे पास राइट वेंट्रिकल है, इट इज कनेक्टेड विद द लार्जर ब्लड वेसल, एंड सिमिलरली लेफ्ट वेंट्रिकल इज ऑल्सो कनेक्टेड विद अ लार्ज ब्लड वेसल. द ब्लड वेसल दैट इज कनेक्टेड विद द राइट वेंट्रिकल, दिस ब्लड वेसल इज कॉल्ड पल्मोनरी आर्टरी, while the blood vessel that is connected with the left ventricle, a larger blood vessel, this is the largest artery of human body which is called aorta. वेंट्रिकल और लार्जर ब्लड वेसल्स के बीच में भी गेट्स मौजूद हैं जिनको हम वेल्व्स कहते हैं. दीज वेल्व्स आर कॉल्ड एज सेमी लूनर वेल्व. दीज आर दी सेमी लूनर वेल्व, यानी कि हाफ मून बना हुआ है दीज वेल्व्स. द फंक्शन ऑफ ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड एंड सेमी लूनर वेल्व इज टू प्रिवेंट द बैकवर्ड फ्लो ऑफ ब्लड. ब्लड जो है वो वापस से बैकवर्ड फ्लो ना कर सके, इसलिए यहां पर जगह जगह पर वेल्व्स मौजूद है, यानी कि गेट्स मौजूद हैं. ऑल्सो स्टूडेंट्स, हियर वी हैव अ ब्लड वेसल, इफ यू कैन सी दिस ब्लड वेसल, जो कि नीचे भी है और ऊपर भी है, इनको कहा जाता है वेना कैवा. वेना कैवाज आर द लार्जेस्ट आर्टरीज वाइल एओर्टा आर लार्जेस्ट वेन्स वाइल एओर्टा आर द लार्जेस्ट आर्टरीज ऑफ ह्यूमन हार्ट. Alright students, now we need to understand the circulation. हमने जो है हार्ट का स्ट्रक्चर समझ लिया, वी नो अबाउट द फोर चैम्बर्स एंड द ब्लड वेसल्स. नाउ वी विल गो टूवर्ड्स द सर्कुलेशन ऑफ ब्लड. हार्ट में ब्लड की सर्कुलेशन किस तरीके से होती है. हार्ट जो ब्लड होता है वो तमाम पूरी की पूरी बॉडी से डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड बाय मीन्स ऑफ वेना कैवा आ जाता है. सुपीरियर वेना कैवा इस वाली साइड को कहते हैं जो कि अपर पोर्शन ऑफ द बॉडी से डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड ले आती है, एंड इन्फीरियर वेना कैवा ब्रिंग्स द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द लोअर पोर्शन ऑफ द बॉडी. सारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जमा हो जाता है इनटू द राइट एट्रियम. राइट एट्रियम इज कनेक्टेड विद द राइट वेंट्रिकल बाय मीन्स ऑफ अ ट्राइकस्पिड वाल्व. जब एक दफा सारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम में आ जाता है, द ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन्स अप एंड द राइट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट्स. बिकॉज ऑफ दिस कॉन्ट्रैक्शन द ब्लड इज पंप्ड टू द राइट वेंट्रिकल. ब्लड जो है वो राइट वेंट्रिकल में पहुंच जाता है. राइट वेंट्रिकल इज अ चैम्बर दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर पंपिंग द ब्लड थ्रू पल्मोनरी आर्टरी टू लंग्स. यहां से ये ब्लड होता हुआ सेमिल्यूनर वेल्व के ओपन होते ही ये ब्लड चला जाता है जो है वो लेफ्ट साइड लेफ्ट लंग के पास लेकर जाएगी और राइट साइड जो है राइट लंग के पास लेकर जाएगी, एंड द ब्लड इज पुश्ड टू लंग्स. इट इज forcefully pumped towards lungs. लंग्स से जो हमारे पास ब्लड होता है वो ऑक्सीजन ले लेता है और ऑक्सीजनेटेड होकर वापस आता है थ्रू पल्मोनरी वेन.
ठीक है, पल्मोनरी वेन के थ्रू आकर राइट एट्रियम में जमा हो जाता है. राइट एट्रियम इज कनेक्टेड विद द राइट वेंट्रिकल थ्रू बाइकस्पिड वाल्व. जब एक दफा बाइकस्पिड वाल्व ओपन हो जाते हैं, ये ब्लड पहुंच जाता है राइट वेंट्रिकल में. राइट वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्ट होते ही ये ब्लड सेमिलुनर वाल्व से होता हुआ एओर्टा में पहुंचता है एंड एओर्टा डिस्ट्रीब्यूट्स दिस ऑक्सीजनेटेड ब्लड टू होल बॉडी. इसी तरीके से ब्लड की जो है वो पंपिंग होती है. जो ब्लड का फ्लो होता है लंग्स, हमारे पास जो ह्यूमन हार्ट है वो दो तरह के सर्कुलेशंस परफॉर्म करता है. द फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम हार्ट टू लंग्स एंड फ्रॉम लंग्स बैक टू हार्ट इज कॉल्ड पल्मोनरी सर्कुलेशन. सिमिलरली द फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम बॉडी टू हार्ट एंड फ्रॉम हार्ट टू बॉडी इज कॉल्ड सिस्टेमिक सर्कुलेशन. सो जो हमारे पास सिस्टेमिक और पल्मोनरी सर्कुलेशन होती है वो आपको क्लियर हो चुकी है. द ब्लड इन द पल्मोनरी सर्कुलेशन इज एट लोअर प्रेशर. जो पल्मोनरी सर्कुलेशन में ब्लड होता है, यहां से जो ब्लड जाता है और फिर यहां से वापस आता है, उसका प्रेशर जो है वो काफी कम होता है देन द ब्लड इन द सिस्टेमिक सर्कुलेशन. सिस्टेमिक सर्कुलेशन में जो है वो ज्यादा प्रेशर से ब्लड फ्लो करता है as compared to pulmonary circulation. Due to high pressure in the systemic circulation, blood can reach all body parts. On the other hand, due to low pressure in the pulmonary circulation, blood flows in lungs in slow speed. Slow speed mein blood jo hai wo lungs ki taraf flow karta hai. It gives sufficient time for gaseous exchange to occur in lungs. Kyunki lungs mein jaakar blood ne apna oxygen gain karna hota hai aur carbon dioxide रिमूव होना होता है, तो स्लो स्पीड की वजह से ब्लड को इनफ टाइम मिल जाता है कि वो गैशियस एक्सचेंज परफॉर्म कर सके. कार्डियक साइकिल और हार्ट बीट. वन कॉन्ट्रैक्शन एंड वन रिलैक्सेशन ऑफ द हार्ट इज कॉल्ड कार्डियक साइकिल. एक दफा जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है और फिर एक दफा रिलैक्स करता है, इसको कार्डियक साइकिल कहते हैं. इट मेक्स वन हार्ट बीट. कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट इज टर्म्ड एज सिस्टोल एंड रिलैक्सेशन एज डायस्टोल. जब हार्ट के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उसको हम सिस्टोल कहते हैं, जबकि जब हार्ट रिलैक्स करता है उसको हम डायस्टोल कहते हैं. वन कंप्लीट साइकिल टेक्स 0.8 seconds. जो नॉर्मल हार्ट बीट होती है एक हेल्दी ह्यूमन बीइंग की वो है 72 टाइम्स पर मिनट और इसको कहा जाता है हार्ट रेट. हम पढ़ेंगे अबाउट द कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन. जो पहला फेज है कार्डियक साइकिल का उसको कहते हैं सिस्टोल. एज वी हैव ऑलरेडी टू डिस्कस दैट सिस्टोल इज द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट. इट अकर्स वेन बोथ वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट टू पंप द ब्लड इन टू पल्मोनरी आर्ट्री एंड एओर्टा. यानी कि ये वाले जो लोअर चैम्बर्स होते हैं, लोअर चैम्बर्स की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, इफ यू लुक एट दिस डायग्राम, इन कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ब्लड इज पम्प्ड थ्रू सेमिलुनर वाल्व्स. यहां से ब्लड जाता है एओर्टा की तरफ और इसकी कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ब्लड चला जाता है पल्मोनरी आर्ट्री की तरफ. ड्यू टू द कॉन्ट्रैक्शन ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व क्लोज एंड सेमिलुनर वाल्व ओपन. यहां पर ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व जो मौजूद होती हैं वो क्लोज हो जाती हैं जबकि सेमिलुनर वाल्व ओपन हो जाती हैं. वजह इसकी ये है कि अगर ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड ओपन रहेंगी तो ब्लड के वापस एट्रियम में जाने का खतरा होता है, तो वो क्लोज हो जाती है ताकि जितना भी ब्लड वेंट्रिकल में मौजूद है वो सारा इन लार्जर ब्लड वेसल्स में चला जाए. ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ द ट्राइकस्पिड वाल्व अ लब साउंड इज प्रोड्यूस्ड. बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड की बंद होने की वजह से लब साउंड प्रोड्यूस होता है. जो सेकेंड फेज है उसको कहते हैं डायस्टोल. इट अकर्स इमीडिएटली आफ्टर सिस्टोल व्हेन बोथ एट्रिया रिलैक्स सो दैट ब्लड एंटर्स द एट्रिया. डायस्टोल में क्या होता है, दोनों एट्रिया रिलैक्स हो जाते हैं और सारा का सारा ब्लड जो है वो एट्रिया में एंटर हो जाता है. ड्यू टू दिस ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व आर ओपन व्हाइल सेमिलुनर वाल्व्स आर क्लोज्ड. उसकी वजह यह है कि सारा ब्लड एट्रिया से डायरेक्ट वेंट्रिकल में जाए और सेमिलुनर वाल्व बंद हो जाती है ताकि ब्लड जो वेंट्रिकल में आया है वो फॉरन से वेसल्स की तरफ ना जाए. कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द एट्रिया फिल्स द वेंट्रिकल ड्यूरिंग डायस्टोल. डेप साउंड इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ सेमिलुनर वाल्व. सेमिलुनर वाल्व की क्लोज होने की वजह से डेप साउंड प्रोड्यूस होता है. सो दिस लब डेप साउंड कंस्टिट्यूट्स हार्ट बीट. हार्ट रेट कैन बी मेजर्ड बाय फीलिंग द पल्स. पल्स किसे कहते हैं, इट इज अ सीरीज ऑफ एक्सपेंशन वेव्स इन एन आर्टरी कॉज्ड बाय द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल.
जो लेफ्ट साइड होती है हार्ट की, इसकी कॉन्ट्रैक्शन सबसे ज्यादा पावरफुल होती है क्योंकि इसने पूरी की पूरी बॉडी को एओर्टा के थ्रू ब्लड ट्रांसफर करना होता है। तो लेफ्ट वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से एक एक्सपेंशन वेव प्रोड्यूस होती है हमारी आर्टरी में। व्हेन द वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट्स, ब्लड रशेस थ्रू द आर्टरीज, द इलास्टिक वॉल्स ऑफ आर्टरीज एक्सपेंड। जब जैसे ही वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ब्लड आर्टरी में फौरन से पहुंच जाता है और इसकी जो इलास्टिक वॉल्स होती है आर्टरीज की, वो एक्सपेंड हो जाती है, यानी कि खुल जाती है। द आर्टरीज इन रिस्ट आर क्लोजर टू द सर्फेस, देयरफॉर पल्स कैन बी फेल्ट इजिली हेयर। जो हमारी रिस्ट होती है, हमारी कलाई, उसकी आर्टरीज स्किन से बहुत करीब होती हैं, इसलिए हम वहां पर अगर कंसंट्रेशन से फील करें तो हम आर्टरी की पल्स को फील कर सकते हैं। पल्स रेट इज एन इजी वे टू अंडरस्टैंड द कंडीशन ऑफ हार्ट। अगर हार्ट की कंडीशन में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होती है तो चेंजेस अकर इन द पल्स रेट, सो वी कैन इजिली एग्जामिन द हार्ट कंडीशन बाय ऑब्जर्विंग द पल्स रेट। Blood vessels. We have studied that blood moves from heart to whole body and from whole body to heart. All this circulation takes place through a specialized system of vessels, which are arteries, veins, and capillaries. Blood vessels जो है वो अगर ना होती तो blood की movement heart से पूरी body और body से heart की तरफ possible नहीं थी। हमारे पास तीन तरह की blood vessels मौजूद हैं, arteries, veins और capillaries. सबसे पहले हम पढ़ते हैं अबाउट आर्टरीज। ये वो वेसल्स हैं जो कि ब्लड को कैरी करते हैं अवे फ्रॉम द हार्ट, यानी कि हार्ट से ऑक्सीजनेटेड ब्लड बॉडी की तरफ लेकर जाने वाली वेसल्स को आर्टरीज कहा जाता है। तमाम आर्टरीज जो हैं वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी विच कैरी डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड टू द लंग्स। सिर्फ एक एक्सेप्शन है पल्मोनरी आर्टरी की, जो कि ऑक्सीजन डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, बाकी की जितनी भी आर्टरीज हमें नजर आएंगी हमेशा वो हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड ही कैरी करेंगी। द वॉल्स ऑफ एन आर्टरी आर मेड ऑफ थ्री लेयर्स। वन, आउटर इलास्टिक लेयर अलाउज द आर्टरी टू एक्सपेंड एंड विदस्टैंड द प्रेशर ऑफ द ब्लड। आर्टरी की वॉल्स, अगर आप इस डायग्राम की तरफ गौर करें, आर्टरी की वॉल्स तीन लेयर से बनी होती है। जो आउटर लेयर है वो इलास्टिक लेयर होती है, जिसकी वजह से आर्टरी जो है वो एक्सपेंड हो सकती है और वो प्रेशर को बर्दाश्त कर सकती है। विदस्टैंड करना मतलब बर्दाश्त करना। मिडिल लेयर इज मेड अप ऑफ स्मूथ मसल्स। ये जो दरमियान वाली लेयर है ये स्मूथ मसल से मिलकर बनी होती है एंड इलास्टिक फाइबर्स भी मौजूद होते हैं इसके अंदर। इनर एंडोथीलियम इज कंपैरेटिवली थिनर लेयर। जो अंदर की तरफ एंडोथीलियम मौजूद होता है वो पतली सी एक थिन सी लेयर है। द होलो इंटरनल कैविटी इन विच द ब्लड फ्लोज इज कॉल्ड ल्यूमेन, और उसके अंदर जितनी भी खाली जगह होती है जिसमें ब्लड फ्लो करता है उसे ल्यूमेन कहा जाता है। जो लार्जेस्ट आर्टरी है हमारी बॉडी की, जो कि मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ, दैट इज एओर्टा विच अराइजेज फ्रॉम द लेफ्ट वेंट्रिकल। मेनी आर्टरीज अराइज फ्रॉम एओर्टा। Arteries enter organ and divides into smaller branches called arterioles. Arteries जो है वो organs में enter होते ही इस तरीके से divide हो जाती है into smaller branches जिनको arteriole कहा जाता है। Arterioles after entering the tissues they break up into capillary. Arterioles फिर मजीद break हो जाती है। अगर आप इस vessel के diameter को देखें और इस vessel के diameter को देखो, this one is even more smaller than arteriole. तो arteriole मजीद जब split up हो जाती है उनको कहते हैं capillaries. So capillaries are the smallest blood vessels, सबसे ज्यादा small blood vessels होती हैं। इनकी जो walls होती हैं वो single layer of cell से बनी होती है, जिसको हम endothelium कहते हैं। This layer is so thin and permeable that water, nutrients and gases can pass through it to enter the tissue. ये इतनी पतली लेयर होती है और परमीएबल, यानी कि ये अलाउ करती है बहुत से सब्सटेंसेस को जो कि उसमें से डिफ्यूज हो सकते हैं। वो सब्सटेंसेस इजीली डिफ्यूज कर सकते हैं, इसलिए उनको इस वॉल को परमीएबल कहा जाता है। इट अलाउज वाटर, न्यूट्रिएंट एंड गैसेस जो कि इसमें से पास हो सकती हैं। कार्बन डाइऑक्साइड एंड अदर वेस्ट कैन डिफ्यूज इट फ्रॉम टिश्यू फ्लूइड इनटू द ब्लड। जो कार्बन डाइऑक्साइड और बाकी का जो वेस्ट मटेरियल होता है वो इसके थ्रू डिफ्यूज होकर, टिश्यू से डिफ्यूज होकर ब्लड की तरफ दाखिल हो सकता है। नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज इज सो एक्सटेंसिव दैट ईच ऑफ द बॉडी सेल लाइज क्लोज टू अ कैपिलरी।
इतना ज्यादा इसका जो नेटवर्क होता है कैपिलरीज का वो इतना ज्यादा होता है कि बॉडी के तमाम सेल्स जो है वो कैपिलरीज के साथ कॉन्टैक्ट में होते हैं. इन टिश्यूज कैपिलरीज यूनाइट टू फॉर्म स्मॉल वेन्स कॉल्ड वेन्यूल्स. वेन्यूल्स यूनाइट टू फॉर्म वेन्स. अब जो थर्ड टाइप है ब्लड वेसल्स की दैट इज वेन्स. वेन्स आर द वेसल्स विच कैरी ब्लड फ्रॉम ऑर्गन्स टू हार्ट. तमाम वेन्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, एक्सेप्ट एक एक्सेप्शन यहां पे मौजूद है. जिस तरीके से आर्टरी में पल्मोनरी आर्टरी की एक्सेप्शन, इस तरह वेन्स में पल्मोनरी वेन की एक्सेप्शन है. तमाम वेन्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेंगे, जबकि पल्मोनरी वेन जो है वो हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेगी फ्रॉम लंग्स टूवर्ड्स हार्ट. वॉल्स ऑफ द वेन्स आर कंपोज ऑफ द सेम थ्री लेयर्स बट मिडल लेयर इज थिनर एज कम्पेयर टू आर्टरी. वेन्स की जो मिडल लेयर होती है वो थिन होती है. दे आर लेस इलास्टिक एज दे डू नॉट हैव टू बेयर प्रेशर. ये कम इलास्टिक होते हैं क्योंकि इनको प्रेशर की जरूरत नहीं होती, इनमें इतना ज्यादा प्रेशर नहीं होता. वेन्स ऑल्सो हैव वाल्व्स विच अलाउ द फ्लो ऑफ ब्लड इन वन डायरेक्शन. वेन्स को अगर देखा जाए तो उनके अंदर वाल्व्स मौजूद होते हैं. वाल्व्स का काम होता है कि वो ब्लड के फ्लो को यूनिडायरेक्शनल रखे, यानी ब्लड जो है वो सिंगल डायरेक्शन में फ्लो करे. दैट इज टूवर्ड्स हार्ट एंड प्रिवेंट बैकवर्ड फ्लो. बैकवर्ड फ्लो को रोके. द लार्जेस्ट वेन इन द बॉडी आर वेना कैवा. सुपीरियर वेना कैवा ब्रिंग्स द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम हेड एंड अपर रीजन ऑफ द बॉडी एंड इन्फीरियर वेना कैवा ब्रिंग्स द ब्लड फ्रॉम लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी टू हार्ट. वेना कैवा जो हार्ट की ऊपर वाली साइड पर होती है उसको हम सुपीरियर वेना कैवा कहते हैं, जो कि अपर पोर्शंस ऑफ द हार्ट से ब्लड लेकर आती है. जबकि इन्फीरियर वेना कैवा हार्ट से बिलो जितने भी पोर्शंस हैं चेस्ट रीजन से नीचे, उनसे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर हार्ट तक आती है. जनरल प्लान ऑफ ह्यूमन ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम. जितनी भी आर्टरीज होती है वो आर्टेरियल सिस्टम बनाती हैं और जितनी भी वेन्स होती हैं वो वीनस सिस्टम बनाती हैं. सबसे पहले हम पढ़ेंगे आर्टेरियल सिस्टम के बारे में. एज यू ऑलरेडी स्टडीड दैट लेफ्ट वेंट्रिकल पंप्स ऑक्सीजनेटेड ब्लड इनटू एओर्टा. एओर्टा गिव्स ब्रांचेस इन द फॉर्म ऑफ आर्टरीज. जो लेफ्ट वेंट्रिकल है वो एओर्टा में ब्लड को पंप करता है और एओर्टा जो है वो आर्टरीज की शक्ल में ब्रांच ऑफ हो जाती है. द फर्स्ट आर्टरीज ब्रांचिंग ऑफ फ्रॉम द एओर्टा आर कोरोनरी आर्टरी. सबसे पहली ब्रांचेस जो कि एओर्टा से निकलती हैं आर्टरीज की, उनको कोरोनरी आर्टरी कहा जाता है. ये वो आर्टरीज होती हैं जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट को भी सप्लाई कर रही होती हैं. यानी हार्ट की आर्टरीज कोरोनरी आर्टरीज कहलाएंगी. एओर्टा देन फॉर्म्स एन आर्च. एक आर्च सी बनाती है विच बिफोर डिसेंडिंग डाउन नीचे की तरफ जाने से पहले इट गिव्स ऑफ थ्री ब्रांचेस विच सप्लाई ब्लड टू हेड शोल्डर एंड आर्म. जो एओर्टा होती है वो हमारे पास तीन ब्रांचेस में डिवाइड होती है जो कि ब्लड को सप्लाई करते हैं टूवर्ड्स हेड. एक ब्रांच जो है वो ऊपर जाती है, एक ब्रांच शोल्डर की तरफ और एक आर्म की तरफ चली जाती है. आफ्टर इट एओर्टा डिसेंड्स डाउन अलोंग विद वर्टिब्रल कॉलम. इसके बाद जो एओर्टा होती है वो नीचे की तरफ आती है वर्टिब्रल कॉलम से होती हुई. हेयर इट इज कॉल्ड डॉर्सल एओर्टा. जो एओर्टा वर्टिब्रल कॉलम से होती हुई नीचे की तरफ आती है इसको डॉर्सल एओर्टा का नाम दिया जाता है. इट गिव्स ऑफ मेनी आर्टरीज. फॉर एग्जांपल कोइलियक आर्टरी विच सप्लाईज ब्लड टू स्टमक. कोइलियक आर्टरी जो कि हमारे पास स्टमक को ब्लड सप्लाई करेगी वो इस रीजन में मौजूद होगी. इसके अलावा स्प्लीन हेपेटिक स्प्लीन को भी ब्लड प्रोवाइड करेगी कोइलियक आर्टरी. हेपेटिक आर्टरी विच सप्लाईज ब्लड टू लिवर. हेपेटिक आर्टरी भी मौजूद होती है जो कि लिवर को ब्लड सप्लाई करती है. इसके अलावा ऑल्सो द रीनल आर्टरीज आर प्रेजेंट विच आर सप्लाइंग ब्लड टू किडनीज. रीनल आर्टरीज जो है वो किडनी को ब्लड सप्लाई करती है. द एओर्टा देन बाइफर्केट्स टू फॉर्म राइट एंड लेफ्ट इलियक आर्टरीज विच सप्लाईज ब्लड टू राइट एंड लेफ्ट लेग्स. एओर्टा जो है वो इस तरीके से डिवाइड हो जाती है दो ब्रांचेज में जो कि लेफ्ट और राइट इलियक आर्टरीज बनाती हैं. लेफ्ट इलियक आर्टरीज जो है वो लेफ्ट लेग को ब्लड प्रोवाइड करेगी और राइट इलियक आर्टरी जो है वो राइट लेग को ब्लड प्रोवाइड करेगी. पल्मोनरी आर्टरी ओरिजिनेट फ्रॉम राइट वेंट्रिकल एंड कैरीज डीऑक्सीजनेटेड ब्लड टू लंग्स. पल्मोनरी आर्टरी जो है वो राइट वेंट्रिकल से ओरिजिनेट होती है और वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो लंग्स को पहुंचाती है जहां पर लंग्स के अंदर ऑक्सीजनेशन एड हो जाती है इनटू द ब्लड. नेक्स्ट इज वीनस सिस्टम.
जिस तरीके से आर्टरीज एक सिस्टम बनाती है, इस तरह से वेन्स भी एक सिस्टम बनाती है. द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इज पोर्ड इनटू द राइट एट्रियम थ्रू टू मेजर वेन, सुपीरियर वेना कैवा एंड इन्फीरियर वेना कैवा. सबसे पहले तो पूरी की पूरी बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ जाता है राइट वेंट्रिकल में थ्रू सुपीरियर एंड इन्फीरियर वेना कैवा. Inferior vena cava is made of many veins from the part of the lower region. For example, femoral veins from legs, legs से femoral veins जाती हैं जो कि inferior vena cava की तरफ enter हो जाती हैं. इसके अलावा renal veins carries blood from the kidneys. Renal veins जो है वो kidneys से blood लेकर जाती है deoxygenated. Hepatic portal vein carries blood from the alimentary canal to the liver. Hepatic portal vein intestine या alimentary canal से लेकर blood सारा का सारा वो deoxygenated inferior vena cava की तरफ ले जाती हैं. Also, from liver, a hepatic vein carries blood to the inferior vena cava. From heart walls, deoxygenated blood returns to the right atrium through coronary artery. Deoxygenated blood, जो heart का deoxygenated blood होता है, वो coronary arteries के through जो है वो वापस से return हो जाता है towards the right atrium. Pulmonary veins originate from lungs and bring oxygenated blood to left atrium. Pulmonary veins जो है वो lung से निकलती हैं और वो left atrium में oxygenated blood पहुंचा देती हैं. Our next topic is discovery of blood circulation. Pioneers of discovering blood circulation are Ibn al-Nafis and William Harvey. बहुत से दूसरे नाम भी इसके अंदर इंक्लूडेड है इन द लिस्ट, बट दीज टू गेव ट्रू एक्सपेरिमेंटली सपोर्टेड डिटेल्स ऑफ द प्रोसेस. इन्होंने हमारे पास बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट करके इस प्रोसेस को एक्सप्लेन किया. इब्न नफीस के बारे में सबसे पहले पढ़ते हैं. ब्लड सर्कुलेशन इन ह्यूमन बींग्स वॉज फर्स्ट डिस्क्राइब बाय मुस्लिम एनाटमिस्ट इब्न नफीस. इब्न नफीस एक एनाटमिस्ट, इन्होंने एनाटमी पढ़ी थी. He studied medicine at Al-Nuri Al-Kabir Hospital in Damascus. Kuch arse baad, he moved to Cairo where he took up medicine as a career. ये सबसे पहले थे टू एक्सप्लेन द पल्मोनरी ब्लड सर्कुलेशन, यानी कि लंग्स के साथ जो ब्लड की सर्कुलेशन होती है उसको एक्सप्लेन करने के लिए इब्न नफीस ने बहुत ज्यादा मेजर किरदार अदा किया. ही डिस्कवर्ड द सेंट्रल रोल ऑफ द हार्ट इन द होल सर्कुलेटरी सिस्टम. इसके अलावा इब्न नफीस ऑल्सो एक्सप्लेन दैट ब्लड वॉज प्योरिफाइड इन द लंग्स. नेक्स्ट इज विलियम हार्वे. हार्वे वॉज एन इंग्लिश फिजिशियन who was the first in the western world to describe correctly the systemic circulation. sabse pehle inhone hi systemic circulation ko correctly describe kiya, and he also described the properties of blood. he demonstrated that heart and blood vessels form a continuous and closed system of circulation. inhone ye demonstrate kiya ki heart aur blood vessels jo hai wo ek continuous aur closed band system banate hai circulation ka. there is a closed circulatory system. next is cardiovascular disorders. वो डिजीजेस जो कि हमारे पास इन्वॉल्व करते हैं हार्ट को या ब्लड वेसल्स को, आर्टरीज और वेन्स के जो डिजीजेस होते हैं उनको कलेक्टिवली कार्डियोवैस्कुलर डिसऑर्डर्स कहा जाता है. ये डिसऑर्डर्स जो है दीज आर द वन ऑफ द लीडिंग कॉजेज ऑफ डेथ इन द वर्ल्ड. हार्ट एंड आर्टरीज आर सब्जेक्टेड टू मेनी टाइप्स ऑफ डैमेजेस. सम कॉमन डिसऑर्डर्स आर एथ्रोस्क्लेरोसिस, यानी कि नैरोविंग ऑफ आर्टरी को सबसे पहले हम पढ़ते हैं. एथ्रोस्क्लेरोसिस में क्या होता है, इट इज कैरेक्टराइज बाय द डिपोजिशन ऑफ फैटी मटीरियल, फॉर एग्जाम्पल कोलेस्ट्रॉल इन साइड द आर्टरीज. इस डिसऑर्डर में आर्टरीज के अंदर कोलेस्ट्रॉल जो है वो डिपॉजिट होने लग जाता है, जिसकी वजह से ड्यू टू द डिपोजिशन ल्यूमेन, यानी कि जो इंटीरियर होता है आर्टरी का जहां पे ब्लड फ्लो करता है, इट बिकम्स नैरो, और जो ब्लड फ्लो है वो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है उसको फ्लो करना. कुछ टाइम बाद द आर्टरी मे कम्प्लीटली बी ब्लॉक्ड. ये भी हो सकता है कि आर्टरी पूरी तरीके से ब्लॉक हो जाए. इफ दिस ब्लॉकेज इज इन द कोरोनरी आर्टरी, यानी अगर हार्ट की आर्टरी के अंदर ब्लॉकेज हो गई, इट मे रिजल्ट इन मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, यानी इसकी वजह से हो सकता है कि हार्ट के टिश्यूज की डेथ हो जाए. सम ऑब्वियस रीजंस ऑफ एथ्रोस्क्लेरोसिस आर हाइपरटेंशन, स्मोकिंग भी इसका एक वजह हो सकती है, डायबिटीज यानी कि शुगर, डायबिटीज मेलाइटिस एंड इंक्रीज्ड लिपिड लेवल इन ब्लड. नेक्स्ट आफ्टर एथ्रोस्क्लेरोसिस वी हैव आर्टेरियोस्क्लेरोसिस. एथ्रोस्क्लेरोसिस का मतलब था नैरोविंग ऑफ आर्टरीज, वेयर आर्टेरियोस्क्लेरोसिस का मतलब है हार्डनिंग ऑफ आर्टरीज.
इट इज द हार्डनिंग ऑफ द आर्टरीज ड्यू टू द डिपोजिशन ऑफ कैल्शियम इन द वॉल्स ऑफ आर्टरीज। आर्टरीज की वॉल्स में कैल्शियम की डिपोजिशन की वजह से आर्टरीज हार्ड हो जाती हैं। सच आर्टरी कैन नॉट एक्सपेंड व्हेन ब्लड इज पंप्ड विद प्रेशर इनटू इट विद सिस्टोल। सिस्टोल की वजह से जब ब्लड प्रेशर से पंप होता है तो आर्टरीज की एक्सपेंशन कॉज होती है। जब आर्टेरियोस्क्लेरोसिस की बीमारी हो जाती है, आर्टरीज में जो है वो कैल्शियम की डिपोजिशन होने लग जाती है, तो आर्टरीज की एक्सपेंशन पावर खत्म हो जाती है और वो इस प्रेशर की वजह से एक्सपेंड नहीं हो सकती। दिस इनफ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द आर्टरी मेक्स हार्ट टू वर्क हार्डर, जिसकी वजह से हार्ट के ऊपर जोर पड़ता है। This disorder occurs with increasing age. It generally occurs when atherosclerosis is severe. जब उम्र ज्यादा हो जाती है इंक्रीज एज की वजह से ये डिसऑर्डर होता है। इसके अलावा एथरोस्क्लेरोसिस अगर बहुत सेवेयर हो जाए, आर्टरीज नैरो होती जाए, तो उसकी वजह से भी ये डिसऑर्डर जो है वो कॉज हो सकता है। लास्ट डिसऑर्डर दैट वी आर स्टडिंग इज मायोकार्डियल इन्फार्क्शन। The term myocardial infarction is derived from the myocardium, यानी कि हार्ट की मसल्स को myocardium कहा जाता है। Infarction कहते हैं टिश्यू की डेथ को। Myocardial infarction occurs when coronary artery or its arteriole has some blockage. जब भी coronary artery या जो arterioles होते हैं हार्ट के, उनमें कोई blockage हो जाती है, यानी atherosclerosis होता है, तो myocardial infarction का खतरा होता है। एंड ब्लड कैन नॉट रीच हार्ट मसल, क्योंकि उसकी वजह से ब्लड जो है वो हार्ट के मसल्स तक नहीं पहुंच सकता। सो द पार्ट ऑफ हार्ट मसल कैन नॉट गेट द रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन एंड दे डाई। वो हिस्सा जहां पे ब्लड नहीं पहुंच सकता, वहां पर ऑक्सीजन नहीं मिलती और वो जो टिश्यूज होते हैं उनकी डेथ हो जाती है। चेस्ट पेन होता है, इट इज द मोस्ट कॉमन सिम्टम ऑफ मायोकार्डियल इन्फेक्शन, इन विच पेशेंट फील टाइटनेस प्रेशर और स्क्वीजिंग इन चेस्ट। जो सिम्टम्स होते हैं चेस्ट पेन की ड्यू टू द लैक ऑफ ऑक्सीजन सप्लाई टू द हार्ट मसल इज कॉल्ड एंजाइना पेक्टोरिस। एंजाइना पेक्टोरिस का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है उन सिम्टम्स के लिए जिसमें हमारे पास चेस्ट पेन होता है ड्यू टू द लैक ऑफ सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन टू द हार्ट मसल। ये जो एंजाइना पेक्टोरिस का पेन होता है वो रेडिएट कर जाता है लेफ्ट आर्म की तरफ। इट मे ऑल्सो मूव टू लोअर जॉ, नेक, राइट आर्म एंड बैक। मायोकार्डियल इन्फार्क्शन कैन बी प्रिवेंटेड बाय मेंटेनिंग अ हेल्दी वेट विद अ हेल्दी डाइट। इसके अलावा स्मोकिंग को अवॉइड करना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा एक्सरसाइज करनी चाहिए रेगुलरली। द कंडीशन दैट लीड टू मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, फॉर एग्जाम्पल हाई ब्लड प्रेशर, हाई कोलेस्ट्रॉल एंड डायबिटीज शुड बी कंट्रोल्ड। ट्रीटमेंट क्या है मायोकार्डियल इन्फार्क्शन की, इसकी ट्रीटमेंट की तरफ जब हम चलते हैं, इमीडिएट ट्रीटमेंट ऑफ मायोकार्डियल इन्फार्क्शन इंक्लूड्स ऑक्सीजन सप्लाई, एस्पिरिन एंड सबलिंगुअल टैबलेट्स ऑफ ग्लिसरल ट्राइनाइट्रेट। इमीडिएट जो ट्रीटमेंट की जाती है मायोकार्डियल इन्फार्क्शन के लिए, उसमें सबसे पहले तो ऑक्सीजन सप्लाई किया जाता है टिश्यूज को जहां पर ऑक्सीजन नहीं मिल रही होती, एस्पिरिन दी जाती है और इसके अलावा सब लिंगुअल यानी कि वो टैबलेट जो कि टंग के नीचे रखी जाती है वो बनी होती है ग्लिसरल ट्राइनाइट्रेट से, वो प्रोवाइड की जाती है। फॉर ट्रीटिंग मायोकार्डियल इन्फार्क्शन द ब्लॉक्ड आर्टरी इज ओपन बाय अ टेक्निक कॉल्ड एंजियोप्लास्टी। एंजियोप्लास्टी एक तरह की सर्जिकल टेक्निक है जिसको परफॉर्म करके ब्लॉकेज जो है वो क्रिएट किया जाता है। इस ट्रीटमेंट में एक बेलून टिप कैथेटर पास किया जाता है आर्टरी में। कैथेटर आर्टरी में जाते ही वो क्या करता है, एट द साइट ऑफ ब्लॉकेज द बलून इज इन्फ्लेटेड। इनिशियली जो बलून टिप कैथेटर की टिप पर एक बलून अटैच होता है जो कि इनिशियली खाली होता है, जैसे ही ब्लॉकेज वाले एरिया तक बलून पहुंचता है उसको इन्फ्लेमेट कर दिया जाता है, यानी इसमें हवा भर दी जाती है। इट क्लियर्स द ब्लॉकेज एंड द आर्टरी ओपन, जिसकी वजह से आर्टरीज ओपन हो जाती है। एक मेटालिक रिंग जिसको स्टेंट कहा जाता है, इट इज प्लेस्ड एट दिस साइड सो दैट आर्टरी रिमेन्स ओपन। अगर आप इस डायग्राम को देखें, इस तरीके से आर्टरीज जो है वो ब्लॉक हो जाती हैं, तो यहां पर एक स्टंट लगा दिया जाता है, एक मेटल का रिंग होता है जो कि आर्टरीज को ओपन रखता है। अनदर ट्रीटमेंट ऑफ मायोकार्डियल इन्फार्क्शन इज कॉल्ड बाईपास सर्जरी। इस ट्रीटमेंट में वेसल इज टेकन फ्रॉम सम अदर पार्ट ऑफ द बॉडी एंड इज ग्राफ्टेड फ्रॉम एओर्टा टू कोरोनरी आर्टरी।
इसमें क्या होता है, बॉडी के किसी और जगह से वेसल लेकर उसको एओर्टा से होते हुए कोरोनरी आर्टरीज में लगा दिया जाता है। दिस वेसल स्टार्ट सप्लाइंग ब्लड टू द हार्ट वेसल बाय पासिंग द ओरिजिनल ब्लॉक्ड आर्टरी। ये वेसल क्या काम करती है, हार्ट को ऑक्सीजन सप्लाई करती है ओरिजिनली ब्लॉक आर्टरी को बाईपास करते हुए, यानी उसको जो है वो पास करके वो डायरेक्टली ब्लड सप्लाई करने लग जाती है हार्ट को। दिस इज हाउ मायोकार्डियल इन्फेक्शन इज ट्रीटेड। ऑलराइट स्टूडेंट्स, सो दिस वाज द एंड ऑफ चैप्टर नंबर 9। आई होप एवरीथिंग इज क्लियर। You are all provided with the notes and which have all the short question answers and long question answers that you need to prepare. I hope that these videos were helpful. Thank you so much. Stay home, stay safe.